भाई ये क्या हो गया? ये खांसी है कि यार उड़ने वाला खांसी? अरे बहन बता दो कौन जल्दी है। आज इसको ऐसा इंजेक्शन दूंगी हाँ। तो कब नहीं खा पाएगा ये। एक नंबर। इसका खांसी जरूरी है ठीक करना। अरे ये कौन सा खांसी है भाई? हाँ? और अभी तो रुको ये तो सुई भी नहीं ले रहा है। इसने तो नर्स को ही पागल बना दिया है। ये लगता है आज नहीं देगा इंजेक्शन। तो बहुत खांसी हो गया लग रहा है।